आज मुझे जाना था एक मुस्लिम रिसेप्शन। अच्छा। तो आप लोग सोच रहे होगे कि सुबह सुबह किसका रिसेप्शन। एक्चुअली गाइस छोटा सा बेबी का बर्थडे। भाई गलती से उस बच्चे ने अगर इसकी वीडियो देख ली ना, भाई उम्र से पहले बड़ा हो जाएगा वो। और भाई सबसे बड़ी बात, इस धरती पे ग्रेविटी नाम की कोई चीज होती है जो लोगों को इधर उधर उछलने कूदने से रोकती है, लेकिन ये मोहतरमा सिर्फ और सिर्फ अपना बड़ा कंटेंट दिखाने के लिए उस लोग को ही तोड़ देती है। क्यों हिला डाला ना। भाई ये बात तो सच है, हिला तो कुछ ये ज्यादा ही रही है। तो गाइस चलो रेडी होते हैं कॉलेज के लिए। चलो गाइस मुझे ना कॉलेज जाना बिल्कुल पसंद नहीं है, बट मेरा एक ही रीज़न होता है, वो होता है मेरा क्रश। यस गाइस, मुझे मेरे फिजिक्स टीचर पे बहुत ज़्यादा क्रश। भाई सच में मुझे तरस आ रहा उन टाइल्स पर जिन पर ये भैंस जानबूझकर कूद रही है। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। और भाई आजकल की लड़कियों को हुआ क्या नहीं, मतलब कंटेंट के नाम पे गेट रेडी विद ही क्यों बनाना है। एक टाइम पे भाई एमएमएस कहा जाता था इसे। इतना भी सच नहीं बोल रहा था। आज मुझे जाना था अपने क्रश के साथ डेट पर। उसने मुझे बताया था कि उसको ब्लू कलर बहुत पसंद है। ये तो टट्टी है। तो फिर क्या, मैंने मीशो से ब्लू कलर की ड्रेस ऑर्डर कर दी। गाइस इतनी ज्यादा सुंदर लग रही थी ना, मैं क्या भाई वैसे भी अनुष्का सिंह का फेस कौन ही देखता है भाई, जितनी भी उसकी ऑडियंस है वो सभी लोग तो उसका बस बड़ा कंटेंट देखने आते हैं। इतना भी सच नहीं बोल रहा था। गजब बेइज्जती है। यार अब उसे कौन बनाए, और इस आउटफिट में तो मैं बिल्कुल नहीं जा सकती अरे कहना क्या चाहते हो? क्योंकि उसका मन है बाहर क्लब वगैरह में जाने का। अब मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कौन सा आउटफिट पहनूं, क्योंकि अब मैं ना बिल्कुल कंफ्यूज हो जाती इतने हूँ। घंटों से ढूंढने के बाद भी ना मुझे कोई टॉप मिल नहीं रही थी। जितनी देर इस वीडियो बनाने में बकचोदी करी, उतनी देर में अगर ढंग के कपड़े ढूंढे होते ना, तो खैर अगर ढंग के कपड़े पहनेंगे तो व्यूज कहाँ से आएंगे। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। तो खैर भाई आज की वीडियो सिर्फ इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो जरा सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बैठी आपके फादर आए हैं।